त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धुः च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव त्वमेव सर्वं ममदेव देव। वेलकम बैक टू आवर न्यू ब्लॉग। अभी सुबह के 9 बज रहे हैं और मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ कि मैं अपने घर से वीडियो स्टार्ट नहीं कर पाया क्योंकि मेरे को लेट हो रहा है, क्योंकि हमें आज ही कुछ सामान खरीद कर पटना भेजना है, इसलिए हम अभी दिल्ली जा रहे हैं। सो सॉरी, घर से वीडियो स्टार्ट नहीं कर पाया। मौसम तो आज बहुत अच्छा लग रहा है और मैं वैसे गूगल मैप पर देखा हूँ अपनी लोकेशन, ज़्यादा कोई रश नहीं है, ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है। बट मौसम मेरे को लगा बहुत धूप है, बट अभी तो ठंडी ठंडी हवा चल रही है तो कोई दिक्कत नहीं है मौसम में। मैं आराम से ड्राइव करके जा सकता हूँ। मैं दिल्ली इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि मेरे घर पे कुछ सामान देने हैं यहाँ से खरीद कर। तो उस सामान को मेरे को, जो शाम में ट्रेन है 5:25 में संपूर्ण क्रांति, उस पर देना है और वो सुबह घर चला जाएगा सामान, इसलिए मैं जल्दी जल्दी जा रहा हूँ। टाइम हो रहे हैं, शायद 10 बज रहे होंगे। वाह, क्या मज़ा आ रहा है सुबह सुबह के राइड करने में। ऐसे में बहुत दिन के बाद सुबह, इतना सुबह निकला हूँ राइड के लिए और अपना काम भी कर लेंगे इसी बहाने। मेरी राइड भी हो जाएगी। अभी हम मयूर विहार के पास हैं। यहाँ का कंस्ट्रक्शन देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना कंस्ट्रक्शन। ये ओवर ब्रिज बना रहे हैं और इस ब्रिज को इसी में मिलाने वाले हैं, नोएडा लिंक रोड में ही। तो इस कंस्ट्रक्शन को देख के अच्छा अच्छा फील हो रहा है। अभी अभी शायद इस तरफ का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गया है। क्या सीनरी है। ये है मयूर विहार का जो ब्रिज है, ऊपर से मेट्रो जाती है, नीचे से हम जाएंगे। यहाँ पे एक मोटरसाइकिल का चार्ज हो गया है। यह क्या, कितनी जल्दी है इसे जाने की। वो निकल गया आगे और मैं उसके चक्कर में एक गलत रूट ले गया। It's all about humanity. मैं एक गलत रूट ले लिया, कोई नहीं, मैं यहाँ से टर्न करके मैं अभी अभी मैं लोहे की पुल आ गया। कितनी कंजेस्टेड और कितनी डरावना सी लग रही है ना ये पुल, बट सच में ऐसा ही है। इतने गड्ढे। ओ शिट यार, मेरे को बहुत प्रॉब्लम हो रही है इसे राइड करने में अभी, बट कोई नहीं। बट बहुत डरावना सी लग रही है यार, नीचे पूरी यमुना रिवर। और मैं अब मैं पहुंच गया जहां से मुझे सामान पिकअप करना था, सलीम इंटरप्राइजेज। यहाँ प्रिंट आउट की सेकंड हैंड, जो भी बोल सकते हैं आप, सामान उपलब्ध है, वही मिलता है यहाँ पे। जो मेरे को घर पे भेजना था, अब मैं यहाँ से सामान लेकर अभी स्टेशन जाऊँगा। मैं सामान तो ले लिया, अब मैं स्टेशन चलता हूँ। मैं भी स्टेशन पहुँचा हूँ, न्यू दिल्ली।
पहुंचने के साथ ही मेरे साथ अभी भी एक घटना घटा, शायद आप लोग के साथ भी कभी हुआ होगा ऐसा। यहाँ पे एक मतलब कि उन्हें 30 या 32 साल के होंगे, एक आदमी आया और मुझसे बोले कि भैया मेरा घर यहाँ पे है और मेरे को कुछ पैसे कम पड़ रहे हैं, आप दे दो तो मैं घर पहुँच जाऊँगा। तो मैं उनसे बोला भैया आप घर पहुँच जाओगे, कुछ पैसे कम पड़ रहे हैं, आप यहाँ से टिकट ले लोगे। अभी तो कोई भी काउंटर पे टिकट मिल ही नहीं रहा है, टिकट तो अभी ऑनलाइन बुक ही हो रहा है बस, और ई टिकट ही लेके आप ट्रेन के अंदर जा सकोगे। उसने समझ गया कि ये चालाक है। भैया मैं जब हमें पता है कि ई टिकट ही सिर्फ मिल रहा है और अभी काउंटर टिकट नहीं मिल रहा है कोई भी रेलवे स्टेशन पे, तो उसने मेरे से बोला कि आपको नहीं पता है अब ई टिकट मिल रहा है। बोले चलो मेरे को लेकर, जहाँ पे टिकट मिल रहा है मैं वहाँ से आपकी टिकट करवा देता हूँ। तो बोला नहीं नहीं आप रहने दो, छोड़ दो छोड़ दो। तो भाई ऐसे फ्रॉड लोग मिलेंगे आपको, और मिले भी होंगे कभी रेलवे स्टेशन पे या फिर बस स्टॉपेज पे। हमें आज एक बार पहले भी मिले थे, आज भी मिले, तो मैं सोचा कि मैं आप लोग से भी ये बात शेयर कर लूँ कि ऐसे फ्रॉड लोग से बचें, क्योंकि ये लोग फ्रॉड होते हैं, ये बस पैसे मांगने का तरीका जानते हैं, इनके पास सब कुछ होता है और ये नौटंकी करते हैं बस कि कुछ पैसे मिल जाए। तो अगर ऐसा कुछ केस होता है कि रियल में कभी कभी सच भी हो, तो आप उन्हें टिकट काउंटर पर ले जाके उन्हें टिकट करवा दे तो ज़्यादा बेटर होगा, पैसे देने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो अभी मेरे साथ एक केस हुआ और मैं आपसे सोचा थोड़ा शेयर कर लूँ। बट मेरा भी ट्रेन का टाइम हो गया और मैं आज बहुत ज़्यादा थक गया हूँ यार, कि 2-3 जगह चलने पड़ा। तो शायद मैं यहाँ से एक फ्रेंड मेरे यहीं पे रहता है, तो मैं उसके पास अपनी स्कूटी लगा दूँ और मैं यहाँ से कैब से निकलूँ, क्योंकि मेरे से अब नहीं चल पाएगा, मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ। क्योंकि 2-3 काम और हुए जो मैं आपको बता नहीं पाया, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बिजी हो गया, फिर इधर आकर पापा का कॉल आ गया इसमें। तो ठीक है, मैं देखता हूँ अगर हो पाता तो मैं फिर यहाँ से कैब से निकलूँगा, नहीं तो फिर मैं देखता हूँ स्कूटी से ही निकलूँगा, क्योंकि अभी यहाँ पे बहुत टाइम लगने वाला है। बहुत ज़्यादा लेट हो गया, तो अब मेरी बस की नहीं थी कि मैं स्कूटी से फिर जाऊँ। मैं बहुत ज़्यादा थक गया था और भी एक दो काम बीच में आ गया, तो मैं चला गया, मैं वीडियो नहीं बना पाया। मैं कैब किया हूँ नोएडा के लिए, मैं कैब से जा रहा हूँ अब। थैंक यू सो मच लास्ट इन तक वीडियो देखने के लिए, और प्लीज़ जाते जाते सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर तो ज़रूर कर देना, और अगर ज़्यादा प्यार देना है तो बेल आइकन भी दबा देना। थैंक यू सो मच एंड टेक केयर। और प्लीज़ ऐसा मत सोचना कि कोरोना ख़त्म हो गया, सब अपने घर में ही रहें और अच्छे से रहें और अपनी केयर करें। बाय बाय।